घूम रहा ग्लास ही घूम रहा तो घुमा के निकलेगा ये, घुमा के निकलेगा एक गिलास घूम रहा होगा एक ग्लास दे दो। अरे वो छोड़ दो, प्लास की जरूरत नहीं, तुम इसको ऐसे घुमाओ निकल जाएगा यार बाहर। थोड़ा जोर लगाना पड़ेगा। पूरा पूरा वो घूम रहा है ना सर। हाँ तो ऐसे घूमता ही है, इनका कहना ये है। ये मेरी ये ना गलत फंस गया ना, कहीं घूमता रहेगा। ऊपर वो खींचो, ऊपर वो खींचो से बाहर को खींचो, बाहर को। फाइनली निकल गया।